زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اب تمام سامعین اکرام کا دوسری مرتبہ منعقد کی جانے والی 10 سنڈیز 10 اسپیکرس 10 ٹاپکس کے اس پہلی نشست میں استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلی اس نشست میں جو موضوع لیا گیا ہے وہ ہے آیت الکرسی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا قرآن مجید کی سب سے زبردست سورت اس کی سب سے زبردست آیت آیت الکرسی. آیت الکرسی اس میں ایک جملہ ہے کرسی. عام طور پہ جو ہم کرسی سمجھتے ہیں اس سے یہ مراد دینی نہیں چاہیے جو ہماری عام زندگی میں کرسی استعمال کرتے ہیں. یہ کرسی کی حقیقت کیا ہے؟ اس کرسی لفظ سے اللہ عز و جل کی کیا پہچان حاصل کر سکتے؟ کیا ایمان کی تازگی کا اصول ہو سکتا؟ انشاءاللہ اس موضوع میں آگے دیکھیں گے. یہ جو آیت الکرسی کے بارے میں درس دیا جا رہا ہے وہ علامہ شیخ عثیمین رحمہ اللہ علیہ کی شرح جو آیت الکرسی پہ آپ نے کی ہے اس سے کچھ چیدہ باتیں لے کر ہماری عام زندگی کا جائزہ انشاءاللہ لینے کی کوشش کریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آیت الکرسی کی فضیلت کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جس نے ہر صلاح کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کی اب اسے جنت میں جانے سے موت کے سوائے کوئی دوسری چیز نہیں روکتی. اسے نہیں روکتی. یعنی آدمی اگر آیت الکرسی پڑھ کے مر گیا پورے یقین کے ساتھ ایمان کے ساتھ اللہ کی وحدانیت کی گواہی دیتے ہوئے اب جنت کا راستہ اس کے لیے صرف موت کا انتظار ہے. یہ کہنا مطلب ہے. دوسرے حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما ہر صلاح کے بعد بندہ جب آیت الکرسی کی تلاوت کرتا ہے تو اگلی صلاح تک وہ اللہ عز و جل کی امان میں رہتا ہے. اب مطلب عام طور پہ انسان یہ نہ لے کہ میں آیت الکرسی پڑھا تو ہی اللہ تعالیٰ کی امان میں ہوں، نہ پڑھا تو اللہ تعالیٰ کی امان میں نہیں ہوں. بالکل آپ اللہ عز و جل کی امان میں ہیں ہر دم، پڑھے بھی آنا پڑے بھی. لیکن آیت الکرسی پڑھ کے اللہ عز و جل کی امان لینے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ الفاظ ہیں، یہ وہ طریقہ ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے. تو اللہ عز و جل سے مانگنے کے کئی طریقے، لیکن اس طریقے سے مانگنا چاہیے جس سے اللہ سبحانہ وتعالی خوش ہوتا ہے. اور سب سے بہتر طریقہ جس سے اللہ تعالی سے مانگا جائے اور اللہ کی خوشی حاصل کی جائے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. تو آیت الکرسی کی تلاوت ہر صلاح کے بعد کرنا، جو الحمدللہ اہل الحدیث مساجد میں اس بات کی سنت ہے، تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ بتایا ہوا افضل طریقہ ہے جس سے ہم اللہ عز و جل کی امان ان الفاظ میں مانگتے ہیں جس کو اللہ پسند کرتا ہے. ویسے تو ہم ہاتھ اٹھا کے کچھ بھی دعا کر لیتے، لیکن ان الفاظ میں مانگنا جس سے اللہ خوش ہوتا ہے یہ بڑی اہمیت کی بات ہے، اور یہ سنت ہے. اس پہ عمل کرنا ہی ہمارے لیے دنیا آخرت کی فائدے کی بات ہے. آگے بڑھیں. آیت الکرسی کا جو موضوع ہے آپ دیکھیں گے اس آیت کا جو آغاز ہوتا ہے وہ لفظ اللہ سے ہوتا ہے عز و جل. تو گیا اس ساری آیت کا جو مین سبجیکٹ ہے وہ صرف اللہ سبحانہ وتعالی ہے. آیت کا آغاز کیا گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ، کہ اللہ عز و جل اب اپنا تعارف انسانیت کے سامنے پیش کرتے ہیں، بالخصوص کفار کے سامنے جو اللہ کے سوا کسی اور چیز کی عبادت میں یا کسی اور چیز کی محبت میں یا کسی اور چیز کی غلو میں یا کسی اور چیز میں محبت کے نام پہ شرک میں جو آگے بڑھ گئے، چاہے کفار میں سے ہو، مشرکین میں سے ہو، منافقین میں سے ہو یا اپنے آپ کو مسلمان سمجھنے والوں میں سے ہو، اللہ اللہ جو اس آیت کو اپنی شان بیان کرنے کے لیے چنا ہے وہی اللہ اس آیت کا آغاز اپنے نام سے کرتا ہے. علامہ شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے کہا اللہ یہ جو لفظ ہے اس کی خاصیت بیان کرتے ہوئے شیخ نے کہا طرح طرح کے جہالت کے زمانے انسانیت نے دیکھ لیے، طرح طرح کے حد درجے کی جہالت کا زمانہ چلے گا اور حد درجے کی جہالت کا زمانہ آ بھی سکتا ہوگا،
और हद दर्जे के इल्म का ज़माना भी लोगों ने देखा। सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़माना जो बड़े इल्म का ज़माना था, हवाओं का रुख मोड़ लेते थे अल्लाह अज़्ज़ा वजल के दिए हुए इल्म के जरिए। आने वाला भी टेक्नोलॉजी का ज़माना जो अब भी है आने वाला। कहा शेख ने, अल्लाह लफ्ज़ की ये नाम की इतनी बड़ी खसूसियत है कि जाहिल से जाहिल ज़माने गुजर गए लेकिन किसी ने अपनी औलाद का नाम अल्लाह नहीं रखा आज तक। ना इल्मी ज़माने में किसी ने अपनी औलाद का नाम अल्लाह रखा, इसलिए किसी के लिए जेवा ही नहीं होता, ना किसी को इस बात की तौफीक होती। लोगों ने मोहम्मद का दावा कर लिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों ने ईसा होने का दावा कर लिया, लोगों ने मेहदी होने का दावा कर लिया, लेकिन किसी ने अल्लाह होने का दावा नहीं किया। अल्लाह, ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल का ज़ाती नाम है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के अस्मा व सिफात आप सुने होंगे, 99 नाम है, 99 से ज़्यादा नाम कुरान और हदीस में उलमा कराम ने जमा किए हैं। ये जो नाम है अल्लाह सुबहान व तआला के, अल्लाह सुबहान व तआला का ज़ाती नाम है, जिस नाम से अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने आप की पहचान इंसानियत के सामने, अपनी मखलूक के सामने की है। दीगर जितने अल्लाह सुबहान व तआला के नाम है वो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की सिफात भी हैं, यानी अर्रहमान रहम करने वाला, अर्रज़ाक रिस्क देने वाला, रिस्क देता ही अल्लाह की सिफत है, अर्रज़ाक ही अल्लाह अज़्ज़ा वजल का नाम है। लेकिन अल्लाह जो है ये सिर्फ अल्लाह का इस्म ही अल्लाह की सिफत नहीं है, इस बात को जहन में रखें। अल्लाह चैलेंज अल्लाह अज़्ज़ा वजल का, पहले अल्लाह ने अपना तारुफ दे दिया कि मैं तुम्हारा रब हूँ अल्लाह। अब यहाँ से दूसरी जो आयत का हिस्सा शुरू हो जाता है, क्या है आयत का दूसरा हिस्सा? ला इलाहा। यहां से ला जो लफ्ज आ गया, यहां से चैलेंजेस का आगाज शुरू हो जाता है। हमारे दिल में अगर किसी की मोहब्बत घुसे हुई है जो अब गुलू की हद को चले गई, किसी के पास जादूगरों के लिए ये मामला होगा कि जादूगरों से मामला डील करा लेंगे, क्योंकि यहां पर सबकी छुट्टी होती है, ये जगह ऐसी है, ये मस्जिद है ऐसी, छुट्टी होने वाली जगह है इनकी। किसी का दिल अगर जादूगरों में अटका हुआ है, किसी का दिल अगर ये अटका हुआ है, मेरे को लोगों की नजर लग जाती, अल्लाह चाहा तो लगती। किसी का दिल ये लटका हुआ है कि मैं अमल कुछ भी कर लो भाई, शफात तो मेरे पास है इनू भी। कोई अगर किसी का दिल अंगूठी में अटके हुआ है, किसी का दिल तावीज में अटके हुआ है, किसी का दिल तागे में अटके हुआ है, किसी का दिल कांच की गिलास में पानी भर के लींबू दुकान के काउंटर पे रख देने में उसमें अटके हुआ है, नजर लगी अगर दुकान पे तो लींबू ऊपर आ जाता, पानी भरे तो इंसान की बॉडी भी समंदर में से ऊपर आ जाती, लींबू नहीं आता। किसी का दिल अगर इसमें भी अटका हुआ है, कोई ये समझ रहा कि हम तो क्या, हमारा साया भी जहन्नम में न जाएगा, रसूल अल्लाह से देखा ना जाएगा, कोई ये समझ रहा है कि गौस भाई का दामन पड़ के जन्नत के अंदर चले जाएंगे, कोई ये समझ रहा है कि भाई कोई ना कोई ताकत निकल जाती, कोई अगर रुसुख वाला आदमी है ये समझ रहा है मेरे इतने बड़े बड़े रुसुख है निकल जाता हूं, अल्लाह अज़र से तमाम को एक सफ में खड़े करके, या कल जो दिन आने वाला जिसमें लोग एक मूर्ति की पूजा करके अपने आप को समझते कि ये हमारा पालनहार है, या 13 सितंबर को के आने वाला है उसको अपने पालनहार समझ रहे हैं, अल्लाह अज़्ज़वजल सबको चैलेंज देता है। अल्लाह अज़्ज़वजल वो जात है जो ऐसी जात है, ला इलाहा, कोई उसके मुकाबले में है नहीं, कोई है नहीं, ला इलाहा। ना कल जिसकी जन्मभूमि है, बर्थडे है, ना 13 को जो उठने वाले हैं, ना आपके दिल में किसी की मोहब्बत है, ना आप गुलू किसका कर दिए, ना आप किसी की शफात का ही सहारा ले लिया अमल छोड़ के, ना आप किसी के दामन को जन्नत में जाने की रस्सी समझ लिए, ला इलाहा, कोई ताकत वाला है ही नहीं। ला जो लफ्ज है, अब ला से ऐसे चैलेंजेस यहां से शुरू हो जाते हैं। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह का हवाला देते हुए उलमाए किराम कहते हैं, ला जब आदमी कहता है, तौहीद की दो शर्तें हैं, तौहीद वाले हैं है नहीं है, इंशाल्लाह बोलें तो फिर आपको शक हो रहा। शेख सालेह फौदान से पूछा गया, क्या मैं मुसलमान हूं तो कोई इंशाल्लाह बोल सकता? बोले इंशाल्लाह बोलने वाला काफिर है, इसलिए कि उसके मुसलमान होने पर उसको शक है। अब जिसको अपने मुसलमान होने पर शक है उन्हें काफिर है। क्या ये बोल सकते कि मैं मोमिन हूं पे इंशाल्लाह बोल सकते? कहा शेख ने, अगर मोमिन पे है तो इंशाल्लाह बोल सकता, अपने अमल को बढ़ा चढ़ा के नए बताने के वास्ते, हो सकता अल्लाह चाहे तो मोमिन होगा, लेकिन मुसलमान पे शक नहीं हो सकता। तो जब ला आदमी कहता है तो यहां पर हम सबसे पहले तौहीद का जो करार है, तौहीद में दो उसूल शेख से मेरा मानता है, एक ला आ गया तो सबसे पहले इनकार किया जाता तौहीद में, और दूसरी चीज इकरार किया जाता।
इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह का हवाला देते हुए शेख ने कहा, पहले हम तीन चीजों का इनकार कर देते फिर तीन चीजों का इकरार करते। जब कहते हैं अल्लाहु, अल्लाह का तारुफ है, अल्लाह पर ईमान ला चुके हैं, इनकार कर रहे हैं अल्लाह के लिए तीन चीजों का, अव्वल्ला अल्लाह अज़्ज़वजल के लिए हर जिहालत का हमने इनकार कर दिया और कामिल इल्म का इकरार कर लिया, मेरे रब में किसी कसम की जिहालत नहीं, किसी कसम का इग्नोरेंस नहीं, ला इलाहा। अब जिसका इल्म कामिल हम मान लिए, जिसका इल्म पुख्ता हम मान लिए, उसका इल्म वैसा जो अल्लाह अज़्ज़वजल को हमेशा से और हमेशा रहेगा, जिसके इल्म में कोई गरर नहीं, जिसके इल्म में कोई जिहालत नहीं, जिसके इल्म में कोई जहलुल मुरक्कब नहीं, कामिल इल्म अल्लाह के लिए मान ले तो अल्लाह के लिए हर जिहालत का इनकार हम कर दिए। उसके बरक्स जो पत्थर का बने हुआ है, जो आग का बने हुआ है, जो सूरज होगा, जो चांद होगा, जो तुलसी होगी, जो तागा होगा, जो तावीज होगी, उसको ये तक नहीं पता कि उसके सामने कौन खड़े हुआ है, लेकिन अल्लाह के लिए हमने हर जिहालत का इनकार कर दिया और इकरार कर लिया हर किस्म के इल्म का जो कामिल है, परफेक्ट है, जिसमें जरी किस्म की रखना नहीं। दूसरी, जब ला कह दिया आदमी तो शेख ने कहा ला में दूसरा इनकार आदमी करता है, ला अल्लाह के लिए हमने मौत का इनकार कर दिया और हमेशा की जिंदगी का इकरार कर लिया। तौहीद के दो उसूल में एक इनकार है, दूसरा इकरार है। अल्लाह अज्ज वजल के लिए हमने किसका इनकार कर दिया? मौत का इनकार कर दिया, और अल्लाह के लिए इकरार कर लिया हमेशा की जिंदगी का। इसके बारक सबको चैलेंज, खाली ला में चैलेंज है, ला में कोई अगर दुनिया में किसी को अगर खुदाई सिफात वाला, ताकत वाला, औलाद देने वाला, बच्चा देने वाला अगर समझता है तो उसमें पहली सिफात यह होने चाहिए, हमेशा से जिंदा रहना, हमेशा जिंदा रहना। हमेशा से कोई है? हमेशा कोई रहने वाला है? जिनको लोग आज पूछ रहे हैं कल बर्थडे मना रहे, क्यों? उनका वजूद खत्म हो गया। बल्कि अगर उनका वजूद हमेशा रहता तो कुछ भी मना नहीं जाता था। वजूद दी गई हर चीज कायनात के अंदर, उसके बाद वजूद खत्म हो गया हर चीज का कायनात के अंदर। अगर कोई आज वजूद में है तो उसका वजूद कल भी खत्म होने वाला है, लेकिन किसी का वजूद हमेशा से है, हमेशा रहने वाला है तो अल्लाह अज्ज वजल है। अंतल अव्वल फलैसा क़ब्लक शैउ वंतल आखिर फलैसा बादक शैउ, वो हमेशा से हमेशा रहने वाला है। ला हमने उसके लिए मौत का इनकार कर दिया, इकरार कर लिया हमेशा की जिंदगी का। फिर तीसरा शेख ने कहा अल्लाह के लिए हमने इनकार कर दिया, कौन सी चीज का? हर किस्म की कमजोरी का इनकार कर दिया और इकरार कर लिया तमाम ताकतों का जो वाहिद सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ वजल के पास है। ला किसी के पास नहीं, वो ताकत सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ वजल के पास है। कमजोरी मेरे रब के लिए इनकार कर दी हमने तौहीद के इकरार के साथ, और हर किस्म की ताकत का इकरार कर लिया हमारे रब के लिए। अब कमजोरी का जब इनकार कर दिया अल्लाह के लिए, ये तीन चीजों का इकरार कर लिए, तो तीन अहम चीजों के अभी भाई हम पढ़े, पहला मिसरा क्या था? हर शय हर एक शय में झलक वो अपनी रुबूबियत की बता रहा है। अव्वल चीज, ये तीन बुनियादी चीजों का इनकरार और इकरार के बाद तीन बुनियादी तौहीद के जो उसूल हैं, तौहीद अर रुबूबियत अर उलूहियत अल अस्माई व सिफात, हमने अल्लाह अज़्ज़ वजल के लिए इकरार कर लिया हर चीज की तखलीक का, और हर एक को इनकार कर दिया कि तखलीक अल्लाह के सिवा किसी ने नहीं की। हर एक शय में रही है रुबूबियत की बता रहा है, चाहे पत्ता हो, हमारा हमारा इकरार है कि तखलीक अल्लाह अज़्ज़ वजल की, इसको तौहीद और रुबूबियत कहा जाता है। हर चीज की तखलीक अल्लाह अज़्ज़ वजल ने की, इस बात का इकरार कर लेना और किसी और ने नहीं की इसका इनकार कर देना, ये तौहीद और रुबूबियत घट हो गई फिर आपकी। अब मैं पूछूं, इंसान की तखलीक किसने की? फैन किसकी तखलीक है? यही है हम में फर्क। जब हमारे चीज के लिए, हर शय के लिए अल्लाह की तखलीक होने का इकरार कर लिए तो यह भी अल्लाह की तखलीक है, नो डाउट। मैं मर फिर भी वो ओरियन कंपनी लिखे हुआ है, ऊषा पंखा लिखे हुआ है, सब सही है। अल्लाह शेख गौसे मीर ने कहा कि इंसान की तखलीक किसने की?
इंसान कोई भी चीज करने के लिए दो चीजों की जरूरत पड़ती, एक चाहत, दूसरी काबिलियत, विल और एबिलिटी। मिसाल के तौर पे मस्जिद में इससे पहले चाहे थे एसी लग जाना पीछे, चाहे ना चाहे, अब उसके वास्ते काबिलियत होना पड़ता है, एबिलिटी होना, थोड़े जेब में हाथ डालना पड़ता, थोड़े निकालना पड़ता, करके करा के अल्हम्दुलिल्लाह 200 वो हिस्से में इधर लगे, नहीं लगे भाई, लग गए। चाहत हुई, काबिलियत हुई। पहले कोई बैठ के सोचा, पंखा तो नहीं था हाथ के पंखे, चाहत हुई एक ऐसा होना बटन दबा के छोड़ो तो चलना, उसके अंदर वो काबिलियत हुई नहीं। एक से पूछा, दूसरे से पूछा, क्या करा। इंसान की तखलीक कौन करे? अब इंसान के अंदर चाहत और चाहत की और काबिलियत की तखलीक कौन करे? अब ये फैन की तखलीक किसकी है? अगर चाहत और काबिलियत नहीं होती, ना फैन वजूद में था, ना कैमरा वजूद में था, ना माइक वजूद में था, तो जब तौहीद रुबूबियत का इकरार कर लिए, कायनात की हर शय किसकी तखलीक है? फैन, एसी, चकला, माइक, अल्लाह अज़ल तखलीक, उसकी चाहत के ऊपर कुछ हो ही नहीं सकता। अब दूसरी चीज ये, हम चाह रहे हैं कि भाई फैन बनना या बल्ब बनना या ट्यूबलेट बनना। अल्लाह जब इंसान को एक चीज दिया, चाहत कर, जो चाहता कर। अब आप घर को जाना चाह रहे, निकले, मूड बना, चाय पीने जाता हूं, आपकी चाहत है, गए चल के आप। मगर जिस बात के लिए मेरी और आपकी चाहत हो गई, हमारी चाहत वजूद में नहीं आ सकती जब तक कि अल्लाह का मंशा ना हो जाए। तुम चाह लेते कुछ भी, चाय पी के आ रहा हूं भाई, घर जाके आ रहा हूं भाई, शाम में लोगों से मिले, कल सुबह 8 बजे मिलना है, मगर लोग उनसे मिलने घर पे आ गए उनके आखिरी नजारे के लिए। तुम्हारी चाहत है सब कुछ, मगर उसकी चाहत होना पड़ता। तुम्हारी चाहत अल्लाह ताला दिया, मगर तुम्हारी चाहत के जोर पे अल्लाह का हुक्म जरूरी है, उसके बगैर कुछ नहीं हो सकता। इसलिए सारी तखलीक किसके लिए करार कर चुके हैं हम? दुनिया हौले बोलने दो, दीवाने बोलने दो, ऐसी थे हम। और हर तखलीक के लिए इनकार कर दिए कायनात की हर दूसरी चीज का। अब दुनिया के पास लोगों में बच्चा देने वाले एक है, कारोबार में बरकत देने वाले एक है, हर किस्म के भिलावे हैं। शटर बंद करते खुद एक लिखने का, वो भिलावे को जला के उसका भंडारा उतारने का, कारोबार देने वाले अलग, कारोबार में बरकत देने वाले अलग, स्टॉक देने वाले अलग, ग्राहक को भिजाने वाले अलग, चाय पिलाने वाले अलग, लाइन लगाने वाले अलग, हर चीज के लिए लोगों ने एक एक चीज को बना लिया ला इलाहा, इनकार है हर चीज का अल्लाह अज़्ज़ वजल के सामने। तखलीक में, ताकत में, इल्म में, हर चीज अल्लाह अज़्ज़ वजल के लिए मान लिया, तब जाके तौहीद मजबूत होती। अल्लाह उस रब का इकरार कर रहे हम, ला इलाहा, उस रब के लिए हर किस्म की कमजोरी का इनकार कर रहे हम, उस रब के लिए हर किस्म की ताकत का इकरार कर रहे हम, ला इलाहा, रुबूबियत इकरार हुआ। दूसरा इकरार जो करेंगे अल्लाह अज़्ज़ल के, वो उलूहियत है। अब कल एक जनों की हो जाने वाली है पूजा, उन्होंने एक अलग काम के हैं, 13 को एक जनों की पूजा हो रही है, उन्होंने अलग काम के हैं, वो जादूगर की एक पूजा होती पैसे देके लिफाफे देके, इन्हें अलग काम का है, उससे बड़े हाई लेवल का है, शकील पे समझा सकते हैं उन्हें क्या काम करता, उससे बड़े हाई लेवल क्या उन्हें काम करता। होटलों के एक रहते, हाँ, घरों के झगड़ों के एक रहते, हर एक की एक जो सो दुकान मंडी है। अब जिसको जो काम निकालना है उन्हें उसकी पूजा करता, अंडा गाड़े किसी के वास्ते तो वो एक काम, मुर्गी गाड़े तो एक काम, बंदर गाड़े तो एक काम, सुअर गाड़े तो एक काम, उसको मारे तो एक काम, ये करे तो वो काम, हर कोई अपनी अपनी दुकान चलाते रह रहा है। तो अब जो जो काम निकालना चाहता उसकी वैसी पूजा करते जाता, हमने इनकार कर दिया हर एक की इबादत का और इकरार कर लिया अल्लाह वाहदहु ला शरीक के लिए हर किस्म की इबादत, रोजा, नमाज, अज़कार, जिक्र, अज़कार, हर चीज अल्लाह तेरे लिए मान लिए बस। ला इलाहा, ला मतलब इबादत का इनकार हर एक के लिए, ला मतलब इबादत का इकरार सिर्फ अल्लाह के लिए। इसलिए तौहीद के दो उसूल में पहले इनकार ही छे, हट, सिर्फ इकरार है खालिस उस रब के लिए, इबादत तेरी, तखलीक तेरी, इबादत तेरी,
अल अस्माई व सिफात, तीसरा अखरा अल्लाह जो तेरी सिफात है जो तूने बयान की कुरान में और अल्लाह के नबी सल्लम के जरिए, तेरे जो नाम है जो तूने बयान किए और अल्लाह के नबी सल्लम के जरिए, वो नाम वो सिफात सिर्फ तेरे है, तेरे सिवा किसी और के नहीं, हमने इनकार कर दिया और वो सिफात सिर्फ तेरे लिए करार कर लिया, ये लामे पूरे मायने आ गए। अल्लाह वो अल्लाह है, ला इलाहा जिसके आगे हमने इनकार कर दिया दूसरों के लिए तखरीक का, दूसरों की इबादत का, उसकी सिफात दूसरों में होने की, इकरार कर लिया सिर्फ वही तखलीक करने वाला है, इकरार कर लिया सिर्फ वही इबादत के लायक है, इकरार कर लिया कि सारी उसकी सिफात सिर्फ उसी के लिए। क्यों? अब अल्लाह और मजीद चैलेंजेस के पत्ते खोलते, ला इलाहा जब अल्लाह ताला बोले क्यों फिर? उसके बाद अल्लाह अज़्ज़ जब कहा तो वजह क्या है ला नहीं होने की कोई इसके सामने अल्लाह अज़्ज़ वजल के? ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, इसलिए कि जिस रब ने अपने नाम के साथ इस आयत का आगाज किया है अल्लाह, वो कहता है अल हय्युल क़य्यूम, उसकी पहली सिफात है दुनिया जिसके सामने कोई चैलेंज को तस्लीम करने वाला जमीन पर वजूद पा नहीं सकता, अल हय अल क़य्यूम है, इसलिए अल्लाह कहता है कोई माबूद नहीं मेरे सिवा, इसलिए कि अल हय उस जात को कहा जाता है जो हमेशा से जिंदा है और हमेशा जिंदा रहने वाला है, बाकी जितने माबूदाने बातिल है वो कभी जिंदा नहीं थे, उन्हें जिंदगी दी गई वो मर गए, फिर कभी नहीं उठाए जाएंगे इल्ला ये के क़यामत के दिन, इसलिए अल्लाह चैलेंज देता है अल हय अगर कोई है वही खुदा है, जो अल हय नहीं वो खुदा नहीं। لا اله الا هو الحي الحي यानी वो जात जो हमेशा से जिंदा है, कब से भाई? वो नहीं जाना कैलकुलेशन में, जो हमेशा जिंदा रहेगा कब तक भाई? वो कैलकुलेशन में नहीं जाना। الحي यानी वो जात जिसके वजूद के आगाज के बारे में तुम सोच भी नहीं सकते, वो الحي है। और अल्लाह अज़्ज़ वजल तमाम माबूदाने बातिल या वो लोग जो शिफात का सहारा, दामनों का सहारा, जन्नत में दाखिल हो जाने का सहारा जो बातिल अकायद लोग बना लिए, सबके लिए चैलेंज है। अगर तुम्हारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत है तो अल हय पर सारा भरोसा कर लो, वही है तो है। अल्लाह ला इलाहा कोई नहीं है बीच में, याद रखो इल्ला मगर वही अल्लाह है। क्यों है? क्योंकि वो अल हय है, अल क़य्यूम है। अल क़य्यूम यानी वो जात जो खुद से कायम है, अल्लाह अज़ल किसी सहारे से कायम नहीं है, जो खुद से कायम है और जिसने कायनात को खुद से कायम किया और कायनात को खुद से पाल रहा है, कायनात के सारे वजूद को चला रहा है, कायनात को तहस नहस करेगा, आखिरत को वजूद देगा, हमेशा चलाएगा, सारे निजामों को चलाने वाला तनहा जो होता है बगैर किसी सहारे के, उस जात को अल क़य्यूम कहा जाता है जो खुद से कायम है और कायम किया हुआ है। अल क़य्यूम को समझने के लिए इब्ने अब्बास और रज़ी अल्लाह की हदीस में इब्ने अब्बास और रज़ी अल्लाह अन्हु ने अस्समद की मिसाल दी, कहा कुल हो अल्लाहु अहद अल्लाहु समद। अस्समद उस जात को कहा जाता है, अल क़य्यूम समझने में आसानी होगी, अस्समद उस जात को कहा जाता है जिसकी सारी मखलूक मोहताज है मगर वो किसी का मोहताज नहीं। सूरह फातिहा पढ़ें, क्या है पहली आयत? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। एक तरफ रब है अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब अल्लाह के लिए तारीफ है जो रब है, किसका? आलमीन का। अब यहां पर एक ही आयत काफी है सारी कायनात को समझने के लिए। रब अल्लाह और अल्लाह अपने मुकाबले में सिर्फ आलमीन को सामने रखा, मतलब ये कि अल्लाह की जात को छोड़कर जो कुछ है आलमीन का हिस्सा है, जो कुछ है आलमीन का हिस्सा है। और अल्लाह ने कह दिया मैं रब्बिल आलमीन हूं, सारी मखलूक का रब मैं हूं, मुझे किसी की जरूरत नहीं। अल क़य्यूम। अब जितने पुतले बन रहे अभी आए तो पुराने पुल से पुतले जाना शुरू हो गए, किसी सहारे के बगैर कुछ नहीं चलता, किसी सहारे के बगैर कुछ नहीं। हर चीज का सहारा दुनिया में आज इंसान बना लिया,
अलकय्यूम जो बगैर किसी सहारे के हैं उसको छोड़ दिया, इसलिए इंसान बेसहारा हो गया। खाली खवालिया मान लेते बेटे बेसहारों का सहारा मुस्तफा हमारा, बोले तो कुछ नहीं होता। अलकय्यूम है, अलकय्यूम जो सारी कायनात को चला रहा है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, दूसरा चैलेंज। तीसरा चैलेंज, ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम। शेख ने कहा इंसान दो किस्म से सोता, एक टाइम अब दर्द होता, चाय पाना खाना हो, उसके बाद आदमी सोच लेता भाई 11:15 को सो जाऊंगा। एक ये, एक प्लान्ड सोता आदमी। दूसरा जो आदमी का सोना है उसके ऊपर ऊंघ गालिब आ जाती है, बर्दाश्त खत्म हो जाती उसकी। ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, अब इसमें मायने शेख ने ये कहे ये है, अब अल्लाह अज़्ज़ वजल की जात ना खुद से सोने को पसंद करती है, ना नींद अल्लाह की जात पर गालिब आ सकती है। उसको कहते हैं अल-हय अल-क़य्यूम ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, नींद जिस जात पे गालिब नहीं आ सकती। अपन कितने कमजोर अंदाजा लगे, मैं बयान ऐसी देते बैठा देते बैठा देते बैठा तो आधे पौन एक डेढ़ सवा घंटे में सब झोंके में आते। हम अल्लाह की मामूली कुदरत का सामना नहीं कर सकते झोंके का, सो जाना पड़ता। अंबानी रहो टंबानी रहो कौन भी रहो, आदमी करोड़ों अरबों खरबों बना लिया, सोना पड़ता है जिसको। एक दिन नहीं सोता, दो दिन नहीं सोता, तीन दिन नहीं सोता, उल्टियां शुरू हो तो खुद सो जाता। अल्लाह अज़्ज़ वजल की जात के सामने किसको खड़ा कर रहे हैं? इंसानों को, जादूगरों को, जिन्नात को, किसको, जिसमें कोई ताकत नहीं है? खबरों को, पत्थरों को, मूर्तियों को, जो सोए हुए थे। और अल्लाह कह रहा ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम चैलेंज है, जो कभी नहीं सोता ना कभी सोया और ना वो किसी पे गालिब आ सकते किसी लम्हा, वो रब हमारा है अल्लाह, जिसके नाम जाती नाम से इस आयत का आगाज किया गया है। ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा यकीनन अल्लाह नहीं सोता और ना ये उसकी सिफात है। इस हदीस में शेख मोहतरम ने कहा ला यम बगी का लफ्ज आया है, और शेख कहते हैं कुरान और हदीस में जहां भी ला यम बगी आ जाता उसका मतलब है इम्पॉसिबल, कोई कुछ कर लिए तो भी होने वाला नहीं है। ला यम बगी के ऐसे मायने जिस चीज का वजूद हो ही नहीं सकता, अल्लाह ताला रखा ही नहीं वो सिफात, उसके लिए ला यम बगी इस्तेमाल किया जाता। यहां पर अल्लाह सोने के लिए ला यम बगी इस्तेमाल किया गया हदीस में कि अल्लाह ना खुद से सोता है ना ओंग अल्लाह पर गालिब आती है। इसलिए कि हमने ला में क्या कहा, अल्लाह के लिए हर कमजोरी का इनकार कर दिया, ओंग भी एक कमजोरी हम इनकार कर दिया अल्लाह के लिए। ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाती वमा फिल अर्द, लहू जो जो है, मा क्या क्या या जो जो, लहू मा फिस समावाती वमा फिल अर्द, जमीन और आसमान में जो कुछ है वो किसका है? अल्लाह अज़्ज़ वजल का है। जो भी है, अब जो भी है मैं कुछ किस्म की बातें आती। अव्वल ये, एक तो ये होता कि बास बातों का हमको इल्म है, इतना भी इल्म हो गया तो बहुत बड़े अपन अपने आप को इल्म वाले समझ लेते हैं। अगर दुनिया में हर इंसान को या किसी एक या दो इंसान को भी सब चीज का इल्म अगर हो जाता तो दुनिया के अंदर रिसर्च सेंटर कायम करने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। आज से कई साल पहले टीबी बोल के आप सुनते थे होंगे, टीबी की दवा नहीं थी। अगर इंसान को कामिल इल्म हो जाता तो टीबी की दवा पहले ही बना लेता था। लहू मा फिस समावाती वमा फिल अर्द, जो कुछ जमीन में है आसमान में है, जमीन और आसमान के दरमियान है, जिसका तुम्हें इल्म दिया गया जिसका तुम्हें इल्म नहीं दिया गया, सब कुछ अल्लाह अज़्ज़ वजल का है। और वो जब चाहता है अपने इल्म में से जिसको चाहता है अता करते चला जाता है। आगे की याद में समझेंगे उस बात को। लहू मा फिस समावाती वमा फिल अर्द,
जिसके जरिए तुम दामन पकड़ के जन्नत में जाना चाह रहे हैं वो भी अल्लाह का ही है। जिसकी सिफात का सहारा लेके तुम जन्नत में जाना चाह रहे हैं वो भी अल्लाह का ही है। जिस जादूगर के पास जाके तुम 6-8 लिंबुआ दे रहे हैं वो लिंबू भी अल्लाह का है, वो जादूगर भी अल्लाह का है, उसके पास जो इल्म है वो भी अल्लाह का है। अब अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने क्या करना क्या नहीं करना वो भी कह दिया। सुअर जमीन पर है तो वो भी अल्लाह का है, ये खाना मना कर दिया गया ये भी अल्लाह का हुक्म है। जादूगर के पास जो इल्म है वो भी अल्लाह का है, वो नहीं करना हराम करता है ये भी अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने कह दिया। लहू मा फी समावाति वा फिल अर्ध, कोई चीज छुटे भी नहीं है। और तुम अपने आप को तोप मत समझ लो, अगर आज एक 10 एकड़ 20 एकड़ 100 एकड़ 200 एकड़ 500 एकड़ के मालिक बना दिए, लहू माफी समावाती वहां फिर अर्थ, आज इस जमीन जिस घर के तुम मालिक हो कल कोई और था, उससे पहले कोई और था, उससे पहले कोई और था, तुम्हारे बाद कोई और होने वाला है, उसके बाद कोई और होने वाला है, हकीकी मालिक कौन है? लहू माफी समावाती वहां फिर अर्थ, सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ा वजल है। क्योंकि उसी के हुक्म से सारी चीजें वजूद में आई, उसी के हुक्म से सारी कायनात तहस नहस होने वाली है। उसका है बोल के हुक्म उसका चल रहा, आपका रहता तो आपका हुक्म चलना था। मास्टर प्लान आया तो आप नहीं रुका ले सकते, मार्किंग हो गई अगर एक बार तो नहीं रुका सकते। और अल्लाह से झगड़ा करने आए, अल्लाह के मुकाबले में खड़ रहे हैं। लहू मा फिस समावाती व मा फिल अर्ध, कोई मार्किंग की जरूरत नहीं अल्लाह अज़्ज़ा वजल को। कौन कह दिया? जलजले से बस्तियां बैठ जाती, बस ऐसा होता कि गोया कोई बसा ही नहीं था बस्तियों में, चटियल करके छोड़ देता अल्लाह अज़्ज़ा वजल। न जाने कितने गांव केरला के मिट के रह गए। अल्लाह वहां के तमाम मुसलमानों के साथ आसानी कर मेरे अल्लाह, तमाम को बख्श दे, आमीन। लहू मा फिस समावाति वा फिल अर्ध, वो समंदर उसी का जिसकी लहरें चली, वो समंदरों पे हुक्म उसी का जिसके हुक्म से लहरें चली। ना छोटे का घर देखी, ना बड़े का घर देखी, ना करोड़पति का देखी, ना बस्ती वाले का देखी, बस जहां हुक्म होते गया पानी दाखिल होता चला गया। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, उसी का है सब कुछ, और वो सब कुछ पे हुक्म भी उसी का है। वो अपने हुक्म से जिसको जहां चाहे दाखिल कर दे। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम, मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही। शफात वाले, दामन पकड़ के जाने वाले, जादूगरों को ताकतवर समझने वाले, दुनिया के रुसूखात वालों को रुसूख वाले समझने वाले, चैलेंज है। मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ाउ इंदहु, यशफा के माने शेख ने कहे इवन, वितर जैसा वितर की नमाज हम पढ़ते, वितर यानी ऑड, 1 3 5 7 9, शफा यानी 2 4 6 8 10। चैलेंज अल्लाह अज़्ज़ा वजल का, ये सब से है और इनको मानने वालों से भी है। मन कौन है? अल्लज़ी, मन ज़ल्लज़ी यशफाउ, अल्लाह के करीब शफात करने वाला, इवन करने वाला। मन ज़ल्लज़ी यशफ़ाउ इंदहु, क़यामत के दिन जहां पसीने में डूबे होंगे लोग, आठ आलत में होंगे। चैलेंज है, दुनिया में तुम जिसको अपना वली, अपना मददगार, अपना खुदा, अपना जादूगर, अपना परेशानी दूर करने वाला समझ रहे हो, मन ज़ल्लज़ी यशफ़ाउ, बताओ अगर अल्लाह के हुक्म के बगैर तुम्हारी आठ हालत को इवन करके बताए अल्लाह के हुक्म के बगैर, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। हज़ग्रीज़ भी यशफा तब्दील करके बताओ, बताइए आप मेरे को, मैं दे रहा हूं 3 नंबर आपको, बगैर किसी चीज के सहारे के 3 को 4 करके बताइए आप। बगैर 1 के इस्तेमाल के 3 4 नहीं हो सकता। 5 दिया अगर हमें यहां तो बगैर 1 के इस्तेमाल के 6 नहीं हो सकता। तुम 1 नंबर को तब्दील नहीं कर सकते। लहू माफी समावाती वहां फिर, जमीन पर जो मैथमेटिक्स का वजूद है ये भी अल्लाह अज़्ज़ा वजल का है। तुम इसके नंबर को 8 को इवन नहीं कर सकते, और कयामत की हालत को तुम जो सो इवन करने की धुन में है, दामन लेके, शफात का नाम लेके। बेशक है शफात इनकार नहीं है किसी चीज का, मगर अल्लाह ने क्या कहा, मन ज़ल्लज़ी यशफ़ाउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, मेरे करीब कौन है जो बुरे हालात से लोगों को तब्दील करके अच्छे हालात में ला दे? इल्ला बिइज़्निही, मगर मेरे हुक्म के बगैर हो ही नहीं सकता। क्यों? इससे पहले की आयत में अल्लाह ने क्या कहा, लहू मा फिस समावाती व मा फिल अर्ध, जिसके पीछे तुम सहारा लगा के बैठे वो भी मेरा है।
वो जो कुछ कर सकता है मेरी मर्जी से कर सकता है, मेरे हुक्म से कर सकता है। मन ज़ल्लज़ी यशफ़ाउ इंदहु इल्ला बिइज़्नी यालमु मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम। इसलिए कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल अगला चैलेंज देते हैं, जिसको तुम कुछ समझ रहे हैं, तुम अगर अपने आप कुछ बहुत कुछ समझ लिए, यालमु मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम, हमारे इल्म में है, मुझे पता है जो तुम्हारे आगे है और जो तुम्हारे पीछे है। तुम खुद अपने आप को बड़ा समझ ले रहे हैं, दौलत आ गई, पैसा, मारे की हाथ पैसे, मारे की हाथ पैसे, मारे की हाथ पैसे, यालमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम। अब तुम्हारी अकड़, तुम्हारी सोच कुछ तब्दील हो रही है, ऐसा देख रहा, तुम्हारे पीछे खल्फहुम क्या है वो हमको पता है, यालमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम तुम्हारे आगे लम्हे में क्या आने वाला है हमको पता है। लाखों करोड़ों अरबों लेके थे, 8 नवंबर 2016 को छुट्टी हो गई, 8 बजे उठे मोदी भाई, क्या करें, 501,000 के बैंड बोले, फेंक देना पड़ा लोगों को पैसा। ये आलमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम, हमको पता है तुम्हारे आगे क्या है, तुम्हारे पीछे क्या, तुम कहां तक भाग सकते। मुजावेरों, मुर्शदों, जादूगरों के पास जाने वाले, ये आलमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम, वो मेथरा एक जगह मंत्र पढ़ के उठो, दूसरी जगह गए तक कितनी हैबत लगी हुई रहती, अल्लाह को मालूम हो उन्हें यहां क्या करा तो आगे क्या पढ़ते जाना, हर कदम पे किसका भिलावा चढ़ाते रहना, जिन्नों को कैसा खुश करते रहना। ये आलमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम, हमको पता है तुम इनको ताकतवर समझ रहे, हमको पता है इसके आगे पीछे क्या चलता। ये आलमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही। अल्लाहु अकबर। अब अल्लाह ने कह दिया तुम्हारे आगे पीछे क्या हमको पता है, वमा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। एक अब अल्लाह अज़्ज़ा वजल के इल्म में सब कुछ है, तुम्हारे आगे तुम्हारे पीछे। एक चीज हमेशा याद रखना, अपने इल्म में रखना कि हम पीछे एक बहुत बड़ा इल्म छोड़ा है। हम्द में क्या पढ़े, और तुम अल्लाह से किया हुआ वादा भूल गए मगर वो अपने किए हुए वादे को निभा रहा है। सूरह आराफ में अल्लाह से एक वादा किया हम, अल्लाह ने पूछा था हम सब से, मोदी भी थे उसमें ठहरे हुए, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूं। मैं आप मोदी वगैरह जितने सब जवाब दिए, बला आलू बला शहीदना, हम गवाही दे दी अल्लाह तो हमारा रब है। यालमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम, पीछे क्या छोड़ा है वादा अल्लाह को इल्म है। तुम दुनिया में भूल गए तो कुछ अलग बात नहीं है। फिर अगली आयत में अल्लाह ने कहा हमने वादा तुमसे इसलिए ले लिया था कि कयामत के दिन तुम आके हमसे ये नहीं कहना हमारे बाप दादा शिर्क करे तो मैं शिर्क कर लिया था, ये नहीं बोलना आके वहां पर। इस वास्ते वो वादा पहले ले लिया गया। यालमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, और उसके इल्म में जो है, किसके इल्म में जो है, तुम उसकी चाहत के बगैर अपने इल्म में कुछ ला भी नहीं सकते। यालमू मा बैन अईदीहिम व मा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, उसकी चाहत के बगैर उसके इल्म में से तुमको कुछ मिलता भी नहीं। शेख मोहतरम ने कहा इल्म दो किस्म का है, अव्वल, पहला इल्म यह कि तुम्हें अल्लाह अज़्ज़वजल की जात और उसकी सिफात के बारे में कुछ इल्म है ही नहीं, इल्ला ये कि जो अल्लाह ने दे दिया। अल हय्य अल क़य्यूम का इल्म किसी को नहीं था जब तक कि आयतुल कुर्सी नहीं आ गई। ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम का इल्म किसी को नहीं था जब तक कि अल्लाह ने आयत नाजिल नहीं कर दी। यालमु, तुम उसके इल्म में से कुछ ला नहीं सकते इल्ला ये कि वो चाह ले। तो पहला इल्म यह है कि अल्लाह के बारे में कुछ इल्म इंसान को ही नहीं सकता इल्ला एक जो अल्लाह चाहे। हत्ता कि एक मिसाल अल्लाह ने ऐसी छोड़ दी, एक दुआ अल्लाह के नबी सल्लम की ऐसी है कि जिसमें वाज़े दलील है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह की जात के बारे में कुछ इल्म अल्लाह ने अभी नहीं दिया। मशहूर दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुक इब्नु अब्दिक,
उसमें एक जुमला है, अल्लाह के नबी सल्लम मांगते थे, अब इस्तअसरत बिही फी इल्मिल गैब इंदक, ए अल्लाह मैं तेरे उन नामों के वास्ते से मांगता हूं जिन नामों को तूने अपने पास गैब के इल्म में रख लिया है। वो नामों का इल्म अल्लाह के नबी को दुनिया में नहीं दिया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, वो लोग जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब रखने का अकीदा रखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब होता तो अल्लाह के वो सिफाती नाम नए बयान कर देते थे। क्या कहा? गैब इंदक, आपके करीब जो गैब में आपके नाम है ना उनके वसीले से मांग रहे हो। इतना इल्म दी अल्लाह ताला, कुछ है गैब में, वो क्या है नहीं मालूम। वो कब दिया जाएगा? शफात कुबरा के मौके पर, सारी इंसानियत के लिए अल्लाह के नबी सल्लम शफात करेंगे, हिसाब किताब के लिए सजदे में जाएंगे। वो सजदे में अल्लाह ताला अपने वो सिफात अल्लाह के नबी सल्लम को सिखाएंगे जो दुनिया में नहीं सिखाए। उनके वसीले से अल्लाह के नबी सल्लम मांगेंगे, तेरी सिफात ये है, कबूल कर ले मेरी दुआ। कहा जाएगा मांगो क्या मांगना है, कहा अल्लाह इंसानियत का हिसाब शुरू कर दे, तब हिसाब शुरू होने वाला है। वला युहीतून बिशैइ मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। दूसरा, एक तो अल्लाह अज़्ज़ल की जात का इल्म हमको नहीं हो सकता, उसकी सिफात का इल्ला है कि जो वो हमको दे दे। दूसरे किस्म का इल्म शेख ने कहा ये, हमें ये इल्म नहीं कि अल्लाह के इल्म में क्या है, हमें ये इल्म नहीं हो सकता कभी भी कि अल्लाह के इल्म में क्या है। यानी आपकी शादी हुई तो आपको कितनी औलाद है आपको इल्म नहीं है, ये अल्लाह के इल्म में जो बातें वो आपके इल्म में नहीं आ सकती। कहीं भी चक्कर मारो, कहीं भी डिच्चे मारो, कितने खोफला मन लो, भिलावे मन लो, कहीं नहीं मिल सकता। अल्लाह के इल्म में जो बात है वो अल्लाह के इल्म में है। वला युहीतूना, तुम ला ही नहीं सकते उस बात को अपने इल्म में जब तक के डॉक्टर ने बोल देता आपको कि आपको लड़का पैदा हुआ। जिस दिन उन्हें इल्म देगा, जिस लम्हा वो इल्म देगा अल्लाह अज़्ज़ोजल, तभी आपको मालूम हो सकता है, उससे पहले कुछ नहीं। उसके इल्म में क्या है आपको कुछ इल्म नहीं। दुनिया के पास अगर इल्म है, अगर दुनिया के दावेदार हैं, गैब का इल्म के दावेदार, टेक्नोलॉजी के इल्म के दावेदार, चैलेंज है उनसे कि एड्स की दवा आज बता के बताओ अगर तुम्हारे पास इल्म है तो। नहीं है। कैंसर की कामिल दवा बना के बताओ अगर तुम्हारे पास इल्म है तो। आज से कई साल पहले लोग टीबी की दवा नहीं बना सकते थे, ट्यूबर क्लासेस की। वला युहीतूना बिशैइ मिन इल्मी, अल्लाह के इल्म में जो था जब अल्लाह ने दिया तब जाके तुम टीबी का जो सो बना सके दवा। इरखान की दवा लोगों के पास नहीं थी, वला युहीतूना बिशैइ मिन इल्मी, जब अल्लाह ने चाहा इरखान की दवा का इल्म तुम्हारे हवाले कर दिया। अब अल्लाह ने यह इल्म दिया, कैंसर अगर इनिशियल स्टेज में डिटेक्ट हो गया तो इसके लिए मरहले निकल गए, थोड़े साल पहले ये भी नहीं था। वला युहीतून बिशैइ मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, कुछ ला ही नहीं सकते अपने इल्म में इल्ला ये कि वो जो चाह ले, वो जब चाहता, जिसको चाहता, जैसे चाहता अपना इल्म अता कर देता। और हम दूसरों का इल्म देख के परेशान नहीं होना, दूसरों का इल्म देख के भी अल्लाह की हम बयान करना है। तेरा इल्म है, प्लेन में बैठ रहे हैं, अम्मा क्या बड़ा है भाई। एयर होस्टेस का काम क्या है मालूम? पानी पिलाना, चाय पिलाना, वेटर की जैसी ड्यूटी है उसकी। एयर होस्टेस की ड्यूटी क्या है? वेटर है उन्हें हवा की। उसको देखते परेशान, फिर पायलट को देखे तो कितना परेशान, प्लेन उड़ा रहा भाई। उसको दे दिया भाई अल्लाह ताला इल्म, अल्लाह की हम बयान करो बस, अल्लाह ताला चाहा उसको दे दिया, अल्लाह जिसको चाहता ता कर देता। वला युहीतून बिशैइ मिन इल्मिही, तुम ला नहीं सकते उसके इल्म से बात। अल्लाह वो पायलट को दे दिया, प्लेन बनाने वाले आप परेशान क्यों हो रहे हैं? हैबत, हम गरीब, हमारे पास इल्म नहीं, हम प्लेन नहीं बना सके, तो अल्लाह जिससे बनाना था बना दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जिस इल्म पे अहम तवज्जो दी गई वो ये था, दीन का इल्म। बाकी दूसरे इल्म से अल्लाह के नबी सल्लम रोके नहीं, लेकिन नबूवत का जो काम था वो नबूवत का काम अल्लाह के नबी सल्लम अंजाम करके गए। बाकी सारा इल्म अल्लाह अज़्ज़ब जर का जिसको चाहता था करते रहता। जब मदीना हिजरत करने के लिए अल्लाह के नबी सल्लम गए, एक आदमी को लिए थे जो काफिर था,
रास्ते बताने का माहिर था, इल्म था उसके पास, पूरी मैपिंग रहती थी कौन से रास्तों से जाना। उसको अल्लाह के नबी सल्लम हायर किए, अल्लाह के नबी सल्लम के सामने कुछ औकात है उसकी, मगर उसके पास उस बात का इल्म है, अल्लाह के नबी उसे लेकर चला, ऐसे रास्तों से लेकर चला दुश्मन की नजर ना पड़े हम पर। तो इल्म जिसको चाहता अल्लाह ताला देते था, वला युहीतु नबी शाई मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु समावाती वल अर्द। आयतुल कुर्सी का अहम जुमला है, अल कुर्सी को समझ लिए तो रब की पहचान का अंदाजा लगा सकते हैं, अल्लाहु अकबर कौन है हमारा रब। वसिअ कुर्सियुहु समावाती वल अर्द, उसकी कुर्सी की वसअत ने जमीन और आसमान को घेर लिया है। अल कुर्सी अल्लाह अज़्ज़ वजल के लिए जो भी सिफात का तस्करा कुरान और हदीस में आता है, बुनियादी उसूल जान लीजिए, उसको किसी दुनिया की शय से अल्लाह के लिए जिन बातों का इस्तेमाल हुआ उसको मुकाबला नहीं दे सकते। जैसे अल्लाह का हाथ है, हमारे हाथ से कभी सोचना नहीं है, कंपैरिजन नहीं है, लैस कमिथली शय, उसकी कोई मिसाल नहीं। वसीअ कुर्सी, उसकी कुर्सी हमारी कुर्सी कोई मिसाल नहीं है। अब अल्लाह अज़ल कहते हैं वसीअ कुर्सी हूँ समावाती वल अर्ज़, शेख उसैमिन रहमतुल्लाह इब्न अब्बास की हदीस का हवाला देते हुए ये कहा, अल कुर्सी से मुराद मौदी उल खदमैन है। क्या है अल कुर्सी से मुराद? मौदी उल पैर रखने की जगह। अल्लाह अकबर, अंदाजा लगाइए बात। आयत अल कुर्सी में सिर्फ कुर्सी से अल्लाह की पहचान करी, मौदीउल खदमैन के बारे में हदीस ने इब्ने अब्बास और रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से और दीगर सहाबा के हवाले से शेख उसैमिन उन्होंने पेश करते हुए कहा, अल कुर्सी की वसअत का अंदाजा ये लगाओ कि सातों आसमान कितने, सातों जमीनें कितने। अब आसमानों में जुपिटर भी आ गया, सन भी आ गया, मार्स भी आ गया, प्लूटो भी आ गया, जितने हैं सैयारे सब आ गए, जो सैयारों तक पहुंचने वो भी आ गए, एस्टेरॉइड्स बोलते हैं, यानी इतने बड़े बड़े जैसो प्लैनेट्स होते हैं वो आके टकराते, आप वो टकराने से जमीन के जैसे प्लैनेटों का वजूद होता, अल्लाह अकबर, वो सब आ गए। खाली अल कुर्सी पे गौर करो, कुर्सी यानी मौदीउल खदमैन, कदम रखने की जगह। वसीअ कुर्सियुहु समावाती वल अर्द, सातों आसमान सातों जमीन। सोचो बड़ा रेगिस्तान है, उस रेगिस्तान में एक अंगूठी फेंक दी है, क्या फेंक दिए, क्या औकात है अंगूठी की बताइए आप। बड़ा रेगिस्तान उसमें अंगूठी फेंक दिए, क्या औकात है अंगूठी की, कुछ नहीं। वसीअ कुर्सियुहु समावाती वल अर्द, कुर्सी यानी मौदीउल खदमैन, चेकने का सातों जमीन सातों आसमान की औकात अल कुर्सी के सामने ऐसी है कि सातों जमीन और सातों आसमान अंगूठी बनाकर कुर्सी के सामने रेगिस्तान में फेंक दिए गए। अल्लाह अंगूठी की औकात है सातों जमीन सातों आसमान की, किसके सामने, कुर्सी के सामने, और कुर्सी वो बड़े रेगिस्तान के मानिंद है। अब क्या बचा बलिया, उस कायनात को चलाने वाला कौन है जिस आयतल कुर्सी का आगाज किस नाम से हुआ, अल्लाह। इसलिए चैलेंजेस है, तुम आ ही नहीं सकते लेवल को कोई भी, अल्लाह। अभी खत्म नहीं हुई हदीस, अर रहमान अलल अर्श, रहमान किस पर मुस्तवी है, अर्श। अब तसव्वुर करके देखिए आप, मौदीउल कदमैन के सामने सातों जमीन सातों आसमान की औकात बड़े रेगिस्तान में अंगूठी के मानिंद है, तो हदीस के आखिरी जुमले में कहा अल अर्श जिस पर अल्लाह अज़्ज़ वजल मुस्तवी है, उस अर्श के सामने कुर्सी की औकात ऐसे है जैसे बड़े रेगिस्तान में अंगूठी बनाकर कुर्सी डाल दी गई। अर्श क्या चीज है, कुर्सी क्या चीज है, जमीन और आसमान साथ साथ क्या चीज है, एक अंगूठी के माने तो उनकी औकात है। सुबहानअल्लाह अलअज़ीम, वो अल्लाह चलाता है। आयतल कुर्सी का आगाज किस नाम से हुआ, अल्लाह, और वो कहता है उसकी कुर्सी उसका अर्श।
तुम कितने, तुम्हारे लोग कितने, जादूगर कितने, ये मूर्तियां पत्थर किसकी क्या औकात। ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुदुहु सिनतुन वला नौम। और आखिरी आयत क्या है, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा अल्लाहु अकबर। सातों जमीन सातों आसमान मौदूदुल क़दमैन के सामने अंगूठी, मौदूदुल क़दमैन अर्श के सामने अंगूठी की जैसी मिसाल। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, अल्लाह की शान यह है ये सारे चीजों की हिफाजत करने से अल्लाह जरा भी नहीं थकता, थकावट नहीं है उसको। अल्लाह अकबर। जादूगर भी मेथर भी टाइम टेबल से आता उठता जाता, जबकि किसी की होटल चला रहा बोल के अकीदा है उन्हें, किसी की दुकान चला रहा बोल के अकीदा है, मगर सो जाता। शैताना भी सो जाते। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, अल्लाह को कोई थकावट नहीं, ना ऊँग उस पर गालिब आ सकती है। वहुवल अलीयुल अज़ीम, बुलंदी दो एतबार से, अली बुलंदी दो एतबार से, एक अल्लाह अज़्ज़ा वजल ज़ात के एतबार से बुलंद है। कोई सवाल अगर आए जहन में, कोई बोले आसमान के ऊपर क्या है, आसमान, उसके ऊपर क्या है, अल्लाह का अर्श, उसके ऊपर क्या है, अल्लाह है अर्श पर, अल्लाह के ऊपर क्या है, बस उस सवाल को नहीं जाना, अकीदा रखना। वह अली जात के एतबार से बुलंद, मतलब ये कि अल्लाह के नीचे सारी मखलूक है, बस ये अकीदा रखना, अहले सुन्ना वल जमात का अकीदा। अज़ीम, अज़ीम उस जात को कहा जाता है जो कामिल होती है, परफेक्ट होती है, जैसा इल्म परफेक्ट, उसको अज़ीम कहा जाता। जिसकी सिफात परफेक्ट, उसको अज़ीम कहा जाता। जो ज़ात में कामिल, उसे अज़ीम कहा जाता। कोई कमजोरी जिसमें नहीं, उसे अज़ीम कहा जाता है। और वो कौन है, आयतल कुर्सी से किस लफ्ज किस नाम से आगाज हुआ, अल्लाह। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रा व तवफ़ना मुस्लिमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबीही व सल्लम तस्लीमन कसीरा।